हेलो, आई एम रोहित, योर होम एक्सपर्ट एडवाइजर फ्रॉम ल्यूमिनस। टेबल फैन का मेन पर्पस है डायरेक्ट कूलिंग देना। इस पंखे को आप जहां चाहें वहां रख सकते हैं। जितना आसान है इसे मूव करना, उतना ही आसान है इसे असेंबल करना। तो आइए बनाते हैं अपने घर को खुशियों का घर। सबसे पहले बॉक्स से मोटर स्टैंड, बॉटम बेस, गार्ड्स और ब्लेड को बाहर निकाल कर रखें। फिर मोटर स्टैंड को बॉटम बेस में फिट करें। ख्याल रहे कि स्विच की पोजीशन बॉटम बेस में फिट करते हुए आगे की तरफ हो। अब स्क्रू की मदद से मोटर असेंबली को बॉटम बेस से फिक्स कर दें। मोटर पर ब्लेड नट और गार्ड नट फिट हुए होते हैं। ब्लेड नट को क्लॉकवाइज और गार्ड नट को एंटी क्लॉकवाइज घुमाते हुए हम इन्हें अलग अलग कर लेते हैं। पंखे के पीछे के गार्ड को मोटर से फिक्स करते हुए हम गार्ड नट को वापस टाइटन कर लेते हैं। इस बात का जरूर ध्यान रखें कि गार्ड मोटर कवर के एक्सट्रूडर्स में फिट हो। ख्याल रहे कि पीछे की ग्रिल फिक्स करते हुए हैंडल ऊपर की तरफ हो। अब बारी आती है ब्लेड की। ब्लेड को शाफ्ट में ध्यान से लगाएं। इस बात का ख्याल रखें कि मोटर शाफ्ट पिन ब्लेड के ग्रूव में सही से फिक्स हो। ब्लेड नट को फिर से एंटी क्लॉकवाइज घुमाते हुए टाइटली फिक्स कर दें। अब आगे के गार्ड को पिछले गार्ड से गार्ड रिंग की हेल्प से जोड़ें और गार्ड रिंग में जो स्क्रू लगा है उसे टाइट कर दें। ये हो गया आपका टेबल फैन तैयार। टेबल फैन की स्पीड फैन बेस पर लगे स्विच से कंट्रोल की जाती है। 0 पे ऑफ और बाकी 3 स्विचेस से लो, मीडियम और हाई स्पीड सिलेक्ट कर सकते हैं। फैन को घुमाने यानी ऑसिलेट करने के लिए ऑसिलेशन नॉब को पुश करें और ऑसिलेशन बंद करने के लिए उसी नॉब को पुल करें। एयर फ्लो को ऊपर या नीचे लाने के लिए गार्ड को मनचाही डायरेक्शन में पुश करें। अगर फैन की नेक में नॉब है तो उसे लूज या टाइट करके फैन की डायरेक्शन को एडजस्ट कर सकते हैं। तो आज आपने देखा कि टेबल फैन को इंस्टॉल करना कितना आसान है। और जानकारी के लिए luminusindia.com पर विजिट करें या कॉल करें 1860-500-3939 पर। भूलिएगा नहीं, वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। ऐसे वीडियोस देखते रहिए। स्टे ट्यून्ड।